आप देख रहे हैं भैया, जैसे कि आप देख रहे हैं सभी लोग भाई फ्रेंड हमारे नासिक में, हम नासिक में हैं, आप नासिक में देख रहे हैं बहुत तेज से बारिश हो रही है। बारिश होने के बावजूद भी इतने बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं। आप देख रहे हैं जैसे कि वो गार्डन में उजर पूरा हो गया है, उजला उजला सब दिख रहा है ना, बहुत बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं। देखते रहिए आप, हम आपको दिखा रहे हैं लाइव। बहुत सारे पत्थर गिर रहे हैं। बिना मौसम का बारिश हो रहा है, और बारिश होने के बावजूद में किसानों का फसल भी नुकसान हो रहा है। देखिए आप देख रहे हैं, धीरे धीरे देखिए आप। करीबन ये 5 मिनट तक 5 मिनट से चल रहा है। बहुत बड़े बड़े पत्थर गिर रहे हैं, 5 मिनट से पत्थर गिर रहा है। काफी देर से गिर रहा है पत्थर। पहले बड़े बड़े गिरे, उसके बाद इससे छोटे छोटे, फिर इससे छोटे छोटे, अभी कम छोटे छोटे हो गए। देखिए वो वाइट पूरा दिख रहा है, पूरा पत्थर जम गया, पूरा बर्फ। करीबन 7-8 मिनट से गिर रहा है। देखिए सभी दोस्त देखते रहिएगा, आपको फोन दिखा रहे हैं। और हम लोग आके इधर सोसाइटी में फंस गए, काम करने के लिए आए थे अंदर। हम लोग अपने रूम पे नहीं जा पा रहे हैं, इतनी तेजी से बारिश हो रही। बारिश होती तो हम लोग निकल जाते, लेकिन बहुत तेजी से पत्थर भी गिर रहा है, उतना ही तेजी से। बहुत तेज से गिर रहा है। करीबन आधा घंटा हो गया ये पत्थर गिरते हुए। आप देखिए सब वाइट वाइट हो गया है, करीबन आधा घंटा से गिर रहा पत्थर। कम समय में इतना पत्थर, इतनी तेज बारिश हमने पहली बार देखा है। कहीं 1-2 मिनट पत्थर गिरता है, लेकिन अभी तो आधा घंटा से गिर रहा पत्थर। अभी धीरे धीरे भी गिर रहा है। सभी दोस्त देखते रहिएगा आप। अभी थोड़ा हल्का हो गया। इतना पत्थर गिरा है कि उस पेड़ की सारी पत्तियां नीचे गिर गई हैं। तो देखिए जैसे कि बारिश होने के बाद में सब कैमरा को दिखाई नहीं दे रहा है। सभी भाई देखिए करीबन आधे घंटे से गिर रहे हैं ये सब पत्थर। चलिए सभी दोस्तों को नमस्कार और ऑल द बेस्ट। और सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करें और लोगों तक पहुंचाएं। और आपका
छोटा भाई श्याम सुंदर मौर्य वर्सेस म्यूजिक मौर्य आपको दिखा रहा है। और आप लोग लाइक कमेंट जरूर करें, लोगों तक शेयर करें। जय हिंद। बाहर मत जाओ, पाथर किधर अरे सर पे गिरेगा, मत जा भाई। अरे मम्मी वो देखो कितने गिरत है।